बलगम वाली खांसी से छुटकारा पाएं। ये करें और ये भूलकर भी ना करें, वरना इन्फेक्शन और बढ़ सकता है। हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बलगम वाली खांसी यानी प्रोडक्टिव कॉफ के बारे में। क्या करें जिससे बलगम साफ हो और क्या बिल्कुल नहीं करना चाहिए ताकि इन्फेक्शन ना बढ़े। वीडियो को अंत तक जरूर देखें, आपको बहुत जल्द आराम मिलेगा। बलगम वाली खांसी क्यों होती है? सर्दी, जुकाम या साइनस इन्फेक्शन हो सकता है। धूल, धुआं या एलर्जी, या अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो आपके लिए सिगरेट पीनी बहुत नुकसानदेह हो सकता है। फेफड़ों की बीमारी जैसे ब्रोंकाइटिस या न्यूमोनिया आपको हो सकता है। अब बात करते हैं आपको करना क्या है जिससे आपको जल्द आराम मिले। नंबर 1, गुनगुना पानी पिएं, बलगम पतला होता है। 2, भाप लें गुनगुने पानी में, स्टीम इनहेलेशन, दिन में 2 बार। 3, शहद और अदरक का सेवन करें, गले को आराम देता है। 4, हल्की फुल्की कसरत या वॉक करें, फेफड़ों की सफाई में मदद मिलती है। 5, नमक वाले गुनगुने पानी से गरारा करें। अब बात करते हैं आपको करना क्या नहीं है। ठंडा पानी या आइसक्रीम न लें, धूम्रपान और धूल से दूर रहें, बलगम को निगलने से बचें, बाहर निकालें। एंटीबायोटिक खुद से न लें, डॉक्टर की सलाह लें। लेट नाइट जागना और ठंडी हवा में रहना अवॉइड करें। अब बात करते हैं कब डॉक्टर को दिखाना चाहिए। अगर 7 से 10 दिन से ज्यादा खांसी चल रही है, बलगम में खून आ रहा हो, सांस फूल रही हो या बुखार हो, तो डॉक्टर से सलाह जरूर ले। ये होम रेमेडी सिर्फ शुरुआती खांसी के लिए बेहतर है।